वाइल्ड लाइफ वीक। अब ये कॉन्सेप्ट कुछ लोगों के लिए बिल्कुल नया होगा, जबकि कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने ऑलरेडी इस इवेंट में या फिर इस एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट किया होगा, एंड दे मस्ट हैव कंट्रीब्यूटेड इन सम वे टू दिस event that is carried out throughout the India by the government of India. So India is known for its rich, its beautiful, its mysterious and unique wildlife. और इसीलिए ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है that we should be aware. हमें इसके बारे में जानना उतना ही ज़रूरी बनता है, so that we can take part and we can be more responsible and work along with the government to save, to protect and to take care of our wildlife. हर साल वाइल्ड लाइफ वीक पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कई सारे एक्टिविटीज़ ऑर्गेनाइज करते हैं, जैसे फोटोग्राफी एग्जीबिशन, डॉक्यूमेंट्री स्क्रीनिंग, नेचर वॉक, बर्ड रेसेस। पर इस साल पैंडेमिक के वजह से हम ये कोई भी एक्टिविटीज़ जिसमें पब्लिक गैदरिंग है कर नहीं पाएंगे। स्टिल पैंडेमिक के वजह से अवेयरनेस स्टॉप नहीं होनी चाहिए। इसी वजह से हम बच्चों के लिए, स्कूल स्टूडेंट्स के लिए कुछ एक्टिविटीज़ डिजिटल वे में लेके आ रहे हैं। पर पैंडेमिक में ये सब करना क्यों ज़रूरी है, ये अवेयरनेस स्प्रेड करना क्यों ज़रूरी है? वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट दैट वी नो अबाउट आवर वाइल्ड लाइफ? माझं नाव कुमारी रेखा अनंत कोकळे, मेळघाट व्याघ्र प्रकल्प अमरावती। जैवविविधतेचे संरक्षण करण्यासाठी जंगलाचे संरक्षण करणे अत्यंत महत्त्वाचे आहे। जंगलातून आपल्याला अनेक प्रकारच्या वनस्पती उपलब्ध होतात। त्या वनस्पती वनौषधी म्हणून सुद्धा त्याचा उपयोग केला जातो। वनौषधींचा उपयोग केला जातो। वनपर्यटनातून स्थानिक लोकांना रोजगार उपलब्ध होतो। माझं नाव आकाश अनिल सारडा, वनरक्षक मेळघाट व्याघ्र प्रकल्प अमरावती। मी आम्ही वनांचे संरक्षण करीत असतो। लगभग महाराष्ट्रात व भारतातून वनामधून किमान 700 ते जास्त नद्या वाहत असतात। वनामुळे आपल्याला होणारे फायदे, ऑक्सिजन, वनामुळे होणारे आपल्याला उत्खनिज व जे आपल्या आजूबाजूला होणारे प्रदूषण आहे हे वनामुळेच कमी होते। मित्रांनो, वनांचं महत्त्व वेगळ्याने सांगायची गरजच नाही। जो श्वास आपण घेत आहोत आणि जे पाणी आपण पितो ते या वनांमधूनच तर येतं। तुम्ही वनांच्या जवळ राहत असाल किंवा दूर राहत असाल, वनांचं तुमच्या आयुष्यातलं महत्त्व खूप जास्त आहे। कदाचित आपल्याला माहिती नसेल, पण आपण जी वॉटर सिक्युरिटी म्हणतो, म्हणजे आपली जी पिण्याच्या पाण्याची जी शाश्वती आहे ती सर्वतोपरी वनांवरच अवलंबून आहे। त्याचबरोबर वने ही वन्यजीवांसाठी केवळ त्यांचं घरच नव्हे किंवा त्यांचा अधिवास नव्हे, तर ती आपल्या जैवविविधतेचं म्हणजेच बायोडायव्हर्सिटीचं आगार देखील आहेत। मित्रांनो, ही जी वनं आहेत ही आपल्या आयुष्यामध्ये केवळ फूड, फ्युएल, फ्रूट्स किंवा फर्निचर अशा गोष्टी घेऊन येत नाही, तर आपल्या जन्मापासून मृत्यूपर्यंत प्रत्येक गोष्टीमध्ये त्यांचा वाटा असतो। अगदी आपण बघतो छोट्या बालकाला जो झोका करतात, म्हणजे जो पाळणा बनवतात, तो देखील बऱ्याचदा लाकडाचा असतो। आणि जेव्हा आपला शेवट होतो, जेव्हा आपण सरणावर जातो, तेव्हा देखील त्या लाकडामध्येच आपल्याला जाळलं जातं। अशा या वनाचं महत्त्व आपल्या आयुष्याच्या प्रत्येक टप्प्यावरती आहे आणि रोजच्या श्वासामध्ये, रोजच्या पिण्याच्या पाण्यामध्ये या वनाचा अंश आपल्याला भेटत असतो। त्यामुळे मित्रांनो, तुम्ही फक्त सहलीसाठी वनांमध्ये येत असाल किंवा वन्यजीवांना पाहण्यासाठी येत असाल, तर केवळ तिथपर्यंतच वनांचं महत्त्व मर्यादित नसून आपल्या रोजच्या जीवनामध्ये वनांचं महत्त्व अबाधित आहे। धन्यवाद। नमस्कार, मेरा नाम M.S रेड्डी है। मैं मेलघाट व्याघ्र प्रकल्प के क्षेत्र संचालक के पद पे कार्यरत हूँ। हर साल हमारा देश के अंदर वन्यजीव सप्ताह 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर इस हफ्ते भर साजरा किया जाता है। आप सब छात्रों को, स्टूडेंट्स को मेरी तरफ से ये वन्यजीव सप्ताह के अंदर ये मैसेज देना चाहता हूँ। बच्चों, हमारा देश के अंदर वाघ है और इतर प्रकार की कैट्स जैसे लायन है और वन्य प्राणी और जैव विविधता संपन्न है, लेकिन अपना वनों के ऊपर और अपना वन्यजीवों के ऊपर अपना बढ़ती लोक संख्या के कारण और अपना लाइफस्टाइल के कारण बहुत तान
आ रहा है। हम इस वन्य प्राणी को, वनों को संरक्षण करने के लिए हम अपने स्तर पे अलग अलग काम कर सकते हैं। जैसे आप सब स्टूडेंट्स है, आपकी तरफ से वनों को, वन्य प्राणी को बचाने के लिए मैं जैसे बता रहा, जैसे आप लोग पेपर का उपयोग जहाँ तक हो सके कम करें, क्योंकि आजकल डिजिटल वर्ल्ड चल रहा है। पेपर का उपयोग जितना कम करोगे, क्योंकि पेपर वनों से आता है, पेड़ों से आता है, तो पेपर का उपयोग कम करोगे तो वनों का कटाई भी उतनी मात्रा पे कम होता है। ऐसा है, आप स्कूल पे रहे, अपना घर पे रहे, जैसे अपना विद्युत की उपकरणों का कम वापर करें। अनावश्यक होगा तो उस जगह पे वो फैन है, एसी है, बाकी चीज़ बंद करें, क्योंकि विद्युत जो है थर्मल पावर प्लांट से जनरेट होता है। जितना हम उपयोग उसका विद्युत का कम करें, उतना कोल जो है जलना कम होता है, तो उतना अपना पर्यावरण को रक्षा होता है। तो इस तरह से अपने वैयक्तिक स्तर पे, जैसे आपने इवन प्लास्टिक उपयोग जो है, प्लास्टिक उपयोग कम करें और क्लॉथ बैग्स का उपयोग करें। इवन महाराष्ट्र राज्य के अंदर अभी प्लास्टिक पर पूरा बंदी है। क्लॉथ बैग्स को ज़्यादा उपयोग करना चाहिए, ताकि क्लॉथ बैग्स दोबारा यूज़ किया जाता है। प्लास्टिक, वन टाइम प्लास्टिक को तो बिल्कुल बैन करना चाहिए और बिल्कुल उपयोग करना चाहिए वैयक्तिक स्तर पे। इस तरह से अपना कार्य के कारण हम पर्यावरण को संरक्षण करने में अपना एक भागीदारी के स्वरूप पे हम लोग कर सकते हैं। इसके अलावा अब सबको मालूम है कि अभी कोरोना का एक बीमारी चल रही है। कोरोना का ऑरिजिन जो है किसी वन्य प्राणी की वेट मार्केट से आया हुआ है करके आ रहा है। तो अपना जैव विविधता भी पूरा विश्व के अंदर कम होते जा रहा है। तो इस तरह से बीमारी ना आ जाए, तो हमको वनों को, वन्य जीव को संरक्षण करना बहुत जरूरी है। क्योंकि आप सबको मालूम है कि वनों के कारण, पेड़ों के कारण अपने को ऑक्सीजन मिलती है, और अपने को जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन की बहुत जरूरी है। और अपना ये पृथ्वी के अलावा कोई दूसरा ग्रह के अंदर आज के दिन कोई अपने लाइफ नहीं है, तो अपने को इधर ही रहना पड़ेगा, इधर ही जीना रहना पड़ेगा। तो जीते समय हम लोग पर्यावरण पोषक काम करें तो हमारा आगे का लाइफ भी अच्छा रहेगा। तो ये वन्य जीव सप्ताह के निमित्त पे आपका स्कूल के अंदर, आपका दोस्तों के साथ विविध कार्यक्रम ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, और वन्य जीवों का और वनों का संरक्षण के बारे में आप लोगों के तक जागरूकता निर्माण करके लोगों तक एक मैसेज पहुंचेंगे, तो आगे आने वाला समय में अपने को बहुत अच्छा रहेगा। तो जैसे आप मेलघाट व्याघ्र प्रकल्प की तरफ से, हमारी तरफ से भी वन्य जीव आधारित नृत्य स्पर्धा, पेंटिंग कंपटीशन, वीडियो कंपटीशन, इवन क्विज कॉम्पिटिशन्स वगैरह वगैरह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। इस सारी कार्यक्रम के अंदर आप लोग अच्छी संख्या पे पार्टिसिपेट हो जाए और एनर्जेटिकली पार्टिसिपेट हो जाए, और वन्य जीव संरक्षण, वनों के संरक्षण की जो संदेश जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा जाए। इस तरह से मैं अपेक्षा करके मेरे 2 शब्द समाप्त करता हूँ। धन्यवाद। We thank you, sir, for your words of wisdom. Because of that, we are conducting a 7-day event throughout the Wildlife Week, especially for the school students. We thank the Melghat Tiger Reserve for supporting and guiding us throughout these 7 days. Now let's take a look at what events are going to come up in the upcoming week, and how you can register them is you can find the link in the description below. There is one link for all the events combined. You can go on the link and register for the events of your choice. There is so much to know about the wildlife and biodiversity of India. We are conducting a quiz about the same on 4th of October. We all love stories. I mean, कहानियाँ किसे नहीं पसंद है? But a story with a moral is just a cherry on cake. So this Wildlife Week, Tern, along with the Melghat Forest Department, has come up with a storytelling competition for kids, where kids would be sharing the stories with the morals that are concerned about the wildlife. So, if you have a story you want to convey to all the people out there, this is a great opportunity for you. जब बात की जाती है इंडिया के फॉरेस्ट की, तो सबसे पहले याद आती है इंडिया की बायोडाइवर्सिटी की। पर ये बायोडाइवर्सिटी क्या है? टू नो मोर, प्लीज जॉइन अस ऑन 2nd of October फॉर अ वेबिनार। वाइल्डलाइफ सुनते ही वी थिंक ऑफ वाइल्डलाइफ फोटोग्राफी। फोटोग्राफी इज अ स्किल, एंड इफ यू वांट टू स्टार्ट विद वाइल्डलाइफ फोटोग्राफी, जॉइन अस फॉर वेबिनार on 3rd of October.
As the pandemic has restricted us to our homes, you would be surprised to know that we don't have to go to forest always to enjoy the nature. Join us in the webinar of Nature in Your Backyard on 4th of October. ओपन माइक परफॉर्मर्स के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है ताकि वो अपने ऑडियंस तक पहुंच पाए। तो मेरा सारे परफॉर्मर्स और ऑडियंस से रिक्वेस्ट है कि वो कागज के ओपन माइक में जरूर आए ताकि हम सब 7 अक्टूबर की शाम को एंजॉय कर सकें। Art has been a language of expressing without word. Join us to draw the wildlife of India in the webinar of 5th of October. Stay tuned. Do you wish to take your wildlife related hobby one step ahead? Join us for a webinar on guidance of careers in wildlife on 6th of October. कोविड पैंडेमिक के कारण 2020 की वन्यजीव सप्ताह का उद्घाटन मैं डिजिटली कर रहा हूँ।